हेलो फ्रेंड्स, इस कुक में आपका बहुत बहुत स्वागत है। विंटर्स आ गई हैं और विंटर्स जब भी आती हैं तो सर्दी जुकाम खांसी को साथ में लाती हैं। इसीलिए हम आपसे एक ऐसी होम रेमेडी शेयर कर रहे हैं जिसको आप केवल 5 से 7 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं और ये खाने में भी बहुत अच्छी लगती है। चाहे बच्चे हों चाहे बड़े हों, आप सबको ये दे सकते हैं। इसको पीने के बाद कोशिश कीजिएगा कि घर से बाहर मत जाइएगा और मुँह ढककर आप लेट जाइएगा, तभी आपको इस होम रेमेडी के पूरा फायदा हो पाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और साथ ही इजी टू कुक चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना भी मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। बेसन का शीरा बनाने के लिए हम यहाँ पर 2 टेबलस्पून बेसन लेंगे। 2 टेबलस्पून बेसन, 2 टेबलस्पून हमने यहाँ पर होममेड देसी घी ले लिया है। दोनों चीजें डालने के बाद गैस को हम ऑन कर लेंगे और गैस की फ्लेम को हम मीडियम टू स्लो पे रखकर इसको हम भूनेंगे। इसको हम लगातार चलाएंगे जिससे कि बेसन हमारा जलेगा नहीं। और एक और बात का ध्यान रखिएगा कि जो बेसन हमने भूनना है वो मीडियम टू स्लो फ्लेम पर ही भूनना है। अगर आप इसको तेज फ्लेम पर भूनेंगे बेसन तो भून जाएगा लेकिन वो अंदर से कच्चा रहेगा जिससे उसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। आप कभी भी बेसन के लड्डू बनाएं या आटे के लड्डू बनाएं तो हमेशा जो उसकी भुनाई होती है वो मीडियम टू स्लो फ्लेम पर ही होती है, उसी से ही उसका टेस्ट अच्छा आता है। इसको हम जब तक भूनेंगे जब तक कि बेसन का कलर ब्राउन ना हो जाए और इसमें से बहुत अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। आप देख सकते हैं बेसन का कलर हल्का हल्का चेंज हो गया है और इसमें खुशबू भी आने लगी है, लेकिन अभी हमने इसको और भूनना है। ये देखिए बेसन हमारा बिल्कुल अच्छी तरीके से भुन गया है और बहुत अच्छी इसमें से खुशबू भी आने लगी है। अब हम इसके अंदर डालेंगे लगभग 1 टेबलस्पून बादाम है जिसको हमने लंबा और पतला काट लिया था, और लगभग ½ टीस्पून के हम इसमें डालेंगे काली मिर्च का पाउडर। और अगर आप चाहें तो आप इसके अंदर सफेद मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। दोनों चीजें डालने के बाद हमने मिक्स कर लिया है। गैस की फ्लेम हमारी बिल्कुल स्लो है और अब हम इसके अंदर डालेंगे 1.5 कप दूध। दूध डाल दिया है तो साथ ही हम इसके अंदर डाल देंगे लगभग 2 टेबलस्पून चीनी। चीनी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज्यादा कर सकते हैं। और अब हम गैस की फ्लेम को फुल कर लेंगे और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और लगभग 3 से 4 मिनट हम इसको पका लेंगे। ये देखिए ये बिल्कुल बढ़िया तरीके से पककर तैयार हो गया है और इस तरीके की कंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए। ये देखिए, और बिल्कुल लास्ट में हम इसके अंदर ½ टीस्पून से भी थोड़ा सा कम ड्राई जिंजर पाउडर है। इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसके अंदर, और वैसे भी सर्दियों में ड्राई जिंजर पाउडर यूज करना चाहिए। खांसी जुकाम में भी ये बहुत ही ज्यादा फायदा करता है। ड्राई जिंजर पाउडर डालकर भी हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और पका लिया है। गैस को हम बंद कर देंगे और हमारा ये बेसन का शीरा बिल्कुल बनकर हो गया है तैयार। आप इसको गरम गरम ही सर्व कीजिएगा क्योंकि गरम ही पिएंगे तभी आपकी सर्दी जुकाम भाग जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये बेसन का शीरा पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और इजी टू कुक चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।